सच कहूँ तो ये डिश नेक्स्ट डे पे ज़्यादा टेस्टी लगती है। मैं जब भी अपने घर पे बनाती हूँ तो ये एक दिन पहले ही बनाती हूँ। ट्राई करो, बहुत ही इजी रेसिपी है। एक बार ट्राई किया तो बार बार बनाओगे। मुझे याद है ये डिश मेरा हस्बैंड मेरे लिए शादी के पहले टिफिन में लेकर आता था जब भी हम मिलते थे। तो सोचती थी यार इतना टेस्टी डिश है, बहुत डिफिकल्ट होगा शायद बनाने के लिए। फिर मैंने शादी के बाद मेरे मदर इन लॉ से सीखा, देखा तो इतना इजी और फटाफट बनने वाला डिश है। फिर मैं भी इसे अच्छे से अभी बना लेती हूँ, सभी को अच्छा लगता है। सोचा आपके साथ भी इसकी रेसिपी शेयर करो।